अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके। उम्मीद करते हैं जी आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं इस टेडी फीमेल को एक मेडिसिन देने वाला हूं क्योंकि इसको थोड़ा सांस का मसला चल रहा है। वो एक नई मेडिसिन है तो मैंने सोचा कि आपको भी रिकॉर्ड करके दिखाया जाए कि मैं इसकी ट्रीटमेंट कैसे करूँगा। जी दोस्तों, आप देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं कि इसको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों ये एक मैं नई मेडिसिन लेके आया हूँ सांस के मसले के लिए। इसका नाम है रोजिटॉल। ये भी बेल्जियम से इंपोर्ट की गई है। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ इसकी पैकिंग किस तरह की। ये फ़र्स्ट टाइम मैं इस्तेमाल करने जा रहा हूँ। ये बेसिकली ड्रॉप्स हैं जो हमने कबूतर के नाक में डालने होते हैं। हर दोनों साइडों पे दो दो हमने ड्रॉप्स डालने हैं। दूसरी साइड करो। आज की इसको मेडिसिन की डोज मिल गई। आज के हमने ड्रॉप्स डाल दिए। कल एक मरतबा फिर इसकी अपडेट देखेंगे और इसको दोबारा से ये ड्रॉप्स डालूँगा मैं इसके नाक में। जी दोस्तों, आज दूसरा दिन है। अभी भी थोड़ी सी इसकी आवाज़ है इस तरह की। थोड़ी सी मुझे इम्प्रूवमेंट लग रही है। देखें आगे चल के क्या बनता है। तो चलें आज इसको दोबारा से ड्रॉप्स डाल देते हैं। इसके नाक में दो दो ड्रॉप्स डालते हैं। जी दोस्तों, इसको आज दूसरे दिन भी हमने मेडिसिन दे दी है और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ पूरी अपडेट दूंगा कि इसमें फीमेल में क्या इम्प्रूवमेंट आई है। आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन किस तरह की है। कुछ थोड़ी सी बेहतर है कल से, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ पूरी इसकी अपडेट दूँगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत शुक्रिया।